आज हम आपके लिए लाए हैं एक नया वीडियो। तो हम देखते हैं कि आपके नाम से कैसे रिंगटोन बना सकते हैं। कोई भी किसी भी नाम से आप रिंगटोन बना सकते हैं। तो हम आप जाएंगे गूगल पे। तो दोस्तों देखिए, पूरा देखिए, स्किप मत करो। हम पहले क्रोम पे आया है, यहाँ पे सर्च करो FDMR। यहाँ पे आ गया FDMR, सर्च हो रहा है। तो यहाँ पे ऊपर में देखो दोस्तों, एकदम ऊपर के नाम FDMR नेम रिंगटोन मेक हिंदी सॉन्ग। नीचे देखो नेम रिंगटोन, यहाँ पे क्लिक करो। हमने कर दिया, अभी लोड हो रहा है। तो आ गया यहाँ पे। नीचे देखो दोस्तों, नीचे आओ। यहाँ पे नेम, यहाँ पे सर्च करो। यहाँ पे नाम, कोई भी नाम लिख दो। आप जिस नाम से बना सकते हो, बनाने चाहते हो उस नाम में। मैं भी एक नाम ले लेता हूँ। तो मैंने दिया पूजा। तो सर्च ऑप्शन में क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद अभी आएगा, हमारा रिंगटोन बन के आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे आ गया दोस्तों, देखो बहुत रिंगटोन आए हैं। यहाँ पे बेंगोली भी आ गया। तो हम यहाँ पे बनाएंगे एक, कोई भी सोच कर लो आप। तो यहाँ पे सर्च किया मैंने, एक सोच के जो चाहिए वो। नीचे आओ। नीचे आकर देखिए दोस्तों, यहाँ पे रिंगटोन बन गया हमारा। डाउनलोड का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे देखो डाउनलोड का ऑप्शन आ गया है। तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। डाउनलोड के ऑप्शन मनोज जी पूजा। दोस्तों यहाँ पे आ गया, हम ये रिंगटोन बन गया हमारा। तो अभी देखो, आपको सुना देता हूँ एक बार। मनोज जी पूजा फोन कर रही है, जल्दी से फोन उठाइए। मनोज जी पूजा फोन। हाँ, आ गया यहाँ पे। तो हो गया हमारा रिंगटोन बन के। तो अभी इसको डाउनलोड कैसे करें। यहाँ पे थ्री डॉट का ऑप्शन है जो सॉन्ग पे, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद डाउनलोड ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे डाउनलोड हो गया हमारा, देखो दोस्तों। तो हम फिर एक बार ओपन करके भी देखा देते हैं। यहाँ पे आ गया हमारा दोस्तों, यहाँ पे मेरा डाउनलोड हो गया अभी। मनोज जी पूजा फोन। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक और शेयर कर देना, और एक सब्सक्राइब कर देना दोस्तों प्लीज़।